एक गाड़ी में स्टीयरिंग कॉलम में नॉइज़ आ रहा है, देखिए ज़्यादा मेजर नॉइज़ है। ऐसा नॉइज़ नहीं आना चाहिए। इसका भी करेक्शन करके देखेंगे, स्टीयरिंग कॉलम बोल खोल के फिर इसको करेंगे। और ज़्यादा नॉइज़ देखिए, कॉलम में नॉइज़ था इसका, स्टीयरिंग कॉलम खोल दिया है। अभी इसको प्रॉपर्ली ग्रीजिंग करना है। ऑयल वाला ग्रीज को रिमूव करके फिर इसको सही तरीके से ग्रीजिंग करना है। ये देखिए ये प्रॉपर ग्रीज हो चुका है, PNP ग्रीज करके। अभी प्रॉपर्ली इसको रोटेट करना है, रोटेट करके फिर इसमें डालना है। कॉलम अभी ग्रीजिंग हो चुका है, अभी कोई नॉइज़ नहीं है, देखिए बिल्कुल ओके है।